तो हेलो गाइस, कैसे आप लोग। आई होप आप लोग सब ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। दोस्तों रोज की तरह फिर से एक नया वीडियो में आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों आज मैं बताने वाला हूं कि एक दिन स्लैब भरने के बाद दूसरा दिन क्या काम होता है और कंस्ट्रक्शन में क्या काम किया जाता है। जैसे कि मैंने कल बताया आप लोगों को कि स्लैब किस तरीके से भराया जाता है, स्लैब का माल किस तरीके से बनता है, तब जाके एक स्लैब पूरी तरीके से भरा जाता है। तो स्लैब भरने के दूसरे दिन क्या काम होता है और स्टार्टर किसे कहते हैं, जो आज कॉलम में स्टार्टर लगाने वाले हैं तो आप लोगों को बताएंगे कि स्टार्टर किसे कहते हैं। तो बने रहिए हमारे साथ। आज का ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा मोटिवेट होने वाला है और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि बिहारी मजदूर से और कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड कोई भी वीडियो बनाकर डालूँ तो आप लोगों तक जरूर पहुँचे। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो दोस्तों मैं आ चुका हूँ स्लैब के ऊपर और दिखा देता हूँ आपको कि जो स्लैब भरा गया है कल, तो आज क्या क्या काम करवा रहे हैं। और दोस्तों एक बात और कहना चाहता हूँ कि आज काफ़ी ज़्यादा ठंड है तो मैं जैकेट था, आज जैकेट पहन के आया हूँ। चलिए स्लैब की तरफ चलते हैं और आप लोगों को दिखाते हैं। तो ये देख सकते हैं कि स्लैब भरने के बाद कुछ इस तरीके से दिख रहा है। देखिए, ये देख सकते हैं आप लोग, काफ़ी ज़्यादा बेहतर लग रहा है। ये देख सकते हैं अभी इसमें पानी मारा जाएगा, आपको दिखा देंगे। और देखिए दोस्तों, ये जो कॉलम है ना, इसमें आज स्टार्टर किया जाएगा। तो आज आपको स्टार्टर किस तरीके से करते हैं, स्टार्टर किसे कहते हैं, वो आप लोगों को दिखा देंगे और बता भी देंगे। देखिए इससे ऊपर जाएगा भी अपना भी स्लैब, देख सकते हैं जिस तरीके का लग रहा, काफ़ी ज़्यादा बेहतर लग रहा। सुबह का माहौल है। तो दोस्तों स्लैब भरने के बाद दूसरे दिन क्या काम होता है, तो आज स्टार्टर पहनाया जाएगा। तो स्टार्टर पहनाने के लिए सबसे ज़्यादा जो ज़रूरी होता है ना दोस्तों, तो खुलाई होता है। जो कि ये सनगड्ढा सब खुलाई करके, आउटर खुलाई करके उसको उसकी जगह पे रख देंगे। फिर उसके बाद स्टार्टर पहनाया जाएगा। उसके बाद फिर लाइन डोरी की जाएगी थी। तो आप लोगों को वही आज दिखा देते हैं जो प्रोसेस है पूरा काम का। तो देख सकते हैं कि काफ़ी ज़्यादा कारीगर लोगों को लगा चुके हैं चारों तरफ काम के लिए। ये देख सकते हैं कुछ इस तरीके से गड्ढा खोला जा रहा है और उसके हाथ में जो है ना दोस्तों, वो सलिए, वो लोखंड का, उसे कटोनी कहा जाता है। तो अब देख सकते हैं कुछ इस तरीके से खोला जाता है और चारों तरफ आप लोगों को दिखा देते हैं। उसके बाद स्टार्टर किस तरीके से किया जाता है वो भी मैं आप लोगों को बता देता हूँ। कि कुछ बंदे को ऊपर 2 सन गड्ढा ढकने के लिए लगाया हूँ, तो ये सब साइड उठा के लेके जा रहा है कुछ इस तरीके से। आप लोगों को दिखा देता हूँ वो सन गड्ढा भी, ये सन गड्ढा आज ढका जाएगा दोस्तों। ये सन गड्ढा भी ढका जाएगा, एक सामने है वो भी ढका जाएगा। तो देख सकते हैं 2 कारीगर इधर लगाया हूँ जो कि खिला मारने का काम किया गया है, कि साइड को सीधा करके खिला मारा। ये देख सकते हैं ये सामने वाला सन गड्ढा है एक ही जैसा। और चलिए अब दिखा देते हैं स्टार्टर। ये देख सकते हैं कि खुलाई करने के बाद कुछ इस तरीके से स्टार्टर को पहनाया जाता है, जो कि हर कॉलम में पहनाना पड़ता है। आप सोच रहे होंगे कि स्टार्टर किसे कहते हैं, तो कॉलम करने से पहले स्टार्टर ही इस तरीके का किया जाता है। उसके बाद आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से सब कॉलम में स्टार्टर पहना दिया गया है। उसके बाद आता है दोस्तों लाइन डोरी का। जो स्टार्टर पहनाने के बाद लाइन डोरी होती है ना, तो वो इस तरीके से बांधा जाता है, जो मापी के हिसाब से और ओलंबे के हिसाब से बांधा जाता है। आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से, जो आउटर भी खुला हुआ है, आउटर में भी बांधा गया है। तो मुड़िया में भी बांधा जाता है और फलके में भी बांधा जाता है। तो मुड़िया और फलका किसे कहते हैं वो भी मैं आप लोगों को दिखा दूँ। जो दिखा रहा था वो मुड़िया था और ये जो दिखा रहे हैं ये फलका है। तो किस तरीके से इसको भरने के बाद किस तरीके का लगता है और तब जाके कॉलम किस तरीके से करता है, तो ये तो आप लोगों को कल पता चलेगा जब आज स्टार्टर भर देंगे। नाइट में तो दिखा नहीं पाऊँगा। ये देख सकते हैं कायम हो चुका है अपना स्टार्टर, कुछ इस तरीके का लग रहा है कायम होने के बाद। ये जो दिख रहा है लाइन डोरी, तो इसको काट कोना में बांधा गया है मापी के हिसाब से। और सामने देख सकते हैं कि हमारा बिल्डिंग में जाली बांधा जा रहा है ताकि ऊपर से कुछ सामान नीचे हम लोगों के ऊपर ना गिरे, क्योंकि हम लोग नीचे काम कर रहे हैं। ये देख सकते हैं सामने वाला अपना किरान, जो इससे माल इधर उधर 4-5 फ्लोर में घुमाया जाता है सामान को। जैसे कि दोस्तों मैंने आज बताया कि स्लैब खोलने के बाद दूसरे दिन क्या काम होता है। जैसे कि आज ऊपर का सनगड्ढा खोला गया, स्टार्टर किया गया, और कल आज रात को किस तरीके से भर देंगे और कल सुबह वो आके क्या काम करेंगे आप लोगों को बताएंगे। कल कॉलम ठोकेंगे दोस्तों। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।